मतलब उसको जैसे ही बता वो शादी का कार्ड सरी का भेजा था। हाँ तो मैंने कहा कुछ इनविटेशन कार्ड किसी का भेजा हुआ है इनने। हाँ हाँ, वो जी हुई थी ना। वही तो सब पास घर पे सब आस पास ही थे। मैं इसकी बहन को इतना मतलब गंदा फील हुआ मेरे को, मैंने उसको चिल्लाया, मैंने ऐसी बात भेजा कर ली। अभी शायद पड़ी हुई इससे यार, कुछ किसी का इनविटेशन वगैरह भेजा हुआ है इनने। नहीं मैंने ऊट पटंग की चीज भेजी। ये